हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू shopyvision.com। और आज हम आपके लेकर आए हैं यूबॉन का SP-610 पार्टी बॉक्स। बहुत ही बढ़िया ब्लूटूथ स्पीकर यूबॉन की तरफ से बहुत ही एक्सक्लूसिव प्राइस पे सिर्फ और सिर्फ shopyvision.com पे अवेलेबल है। आप हमारी shopyvision ऑनलाइन शॉपिंग ऐप भी अभी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे जाके दोस्तों। एंड आप ये स्पीकर बहुत ही अमेजिंग प्राइस पे बाय कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्रेंड्स। सो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे यूबॉन के SP-610 पार्टी बॉक्स की फीचर्स के बारे में, इसके रिव्यूज बताएंगे एंड इसकी अनबॉक्सिंग दिखाएंगे, इसकी वर्किंग दिखाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को अभी लाइक करिए और शॉपी विजन चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए कुछ ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस अमेजिंग वीडियो को। तो दोस्तों ये है यूबॉन का 610 SP पार्टी बॉक्स, जो कि यूबॉन की तरफ से आता है वायरलेस स्पीकर विद मोबाइल स्टैंड। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, तो ये है कुछ इस तरीके का फ्रेंड्स। तो ये इतना बड़ा है कि हम आपको इसकी अनबॉक्सिंग टेबल पे नहीं दिखा सकते दोस्तों। और ये आपको इसके कुछ फीचर्स देखने को मिल जाएंगे फ्रेंड्स। जैसे कि आप देख सकते हैं पेन ड्राइव, USB, TF कार्ड, FM रेडियो, हैवी बेस, बहुत ही अच्छा बेस है, LED डिस्प्ले है, माइक है, 16 वॉट्स का है और वायरलेस है। 16 वॉट्स पे मत जाइए दोस्तों, इसकी आवाज़ क्वालिटी जो है बहुत ही बढ़िया है फ्रेंड्स, जैसे कि आप देखेंगे अभी। और 6 मंथ्स की वारंटी भी आपको देखने को मिल जाती है दोस्तों। तो ये है यूबॉन का SP-610। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया लुक एंड फील, बहुत ही अच्छा बॉक्स है। ये आपको पकड़ने के लिए दिया गया है बॉक्स के अंदर। एंड यहाँ पर भी आपके दूसरी साइड भी आप देख सकते हैं विद मोबाइल स्टैंड। मोबाइल स्टैंड इसी के अंदर इनबिल्ट है। ये है कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन। 2400 mAh की आपको बैटरी देखने को मिल जाएगी दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं रेंज इसकी जो है 10 मीटर्स की है, मतलब बहुत ही बढ़िया ब्लूटूथ रेंज है। स्पीकर्स इसके अंदर 8 वॉट के 2 स्पीकर्स लगे हुए हैं और इसके अंदर माइक्रो USB चार्जिंग जैक है, बिल्ट-इन डिजिटल रेडियो, FM रेडियो देखने को मिल जाएगा। ब्लूटूथ 5.0 है, बिल्कुल लेटेस्ट ब्लूटूथ वर्जन है। कैरोके माइक मिलेगा 3 मीटर केबल के साथ। तो जैसे कि आपने देखी इसकी स्पेसिफिकेशंस बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। 6 आवर्स का प्ले टाइम भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। इन बात करें इसकी MRP की तो 2999 की MRP जो है इसकी है, बट shopyvision.com पे बहुत ही अमेजिंग प्राइस पे अवेलेबल है। ये अनबिलीवेबल प्राइस है 1889 रुपीज का। अभी जाइए shopyvision.com पे अवेल करिए दोस्तों। फॉर चार्जिंग यूज 2 एम्पेयर चार्जर। इसके लिए चार्जर जो है आपको 2 एम्पेयर का यूज करेंगे तो काफी फास्ट चार्ज होगा दोस्तों। तो अब हम आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे यूबॉन SP-610 पार्टी बॉक्स की। तो दोस्तों ये कुछ इसका इस तरीके से आपका बॉक्स जो है वो ओपन हो जाता है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये इसका बॉक्स है, ये हमने ओपन कर लिया है दोस्तों। एंड ये इसके अंदर प्रॉपर फॉर्म लगा आएगा दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं। एंड ये आपका इसके अंदर आपको स्पीकर देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो ये प्रॉपर पैक स्पीकर है, इसे हम इजीली जो है वो ऊपर जो है निकाल लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको ये स्पीकर देखने को मिल जाएगा। ये आपको इसके साथ माइक मिलेगी एंड ये आपकी केबल्स होगी माइक की दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये तीनों चीजें आपको बॉक्स के अंदर मिलेगी दोस्तों यूबॉन SP-610 पार्टी बॉक्स में। अब हम इसकी पॉलिथीन रिमूव कर लेते हैं फ्रेंड्स। और ये आपको माइक देखने को मिल जाएगा दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये आपको माइक है, प्रॉपर आपका माइक देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपकी कोड है। ये कोड के लिए आपको प्रॉपर यहाँ पर कोड भी आपको अवेलेबल होती है जो कि 3 मीटर्स की है फ्रेंड्स। तो अब हम आपको दिखाएंगे इस स्पीकर को वर्क करके किस तरीके का स्पीकर है, क्या क्या इसके अंदर चीजें देखने को मिल जाती है। तो ये है दोस्तों यूबॉन का SP-610। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया लुक एंड फील के साथ देखने को मिल जाएगा। ये आपको इसके अंदर जो है फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं ये ऑन ऑफ का बटन है, ये माइक है, ये आपका फॉरवर्ड है, ये आपका बैकवर्ड है, ये प्ले पोज का बटन है, ये आपको मेमोरी कार्ड, ये USB पोर्ट एंड ये चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो अब हम आपको ऑन करेंगे स्पीकर को, तो आप देख सकते हैं लाइफ मिलाए म्यूजिक, म्यूजिक मिलाए लाइफ। यूबॉन, born to be free। The Bluetooth device is ready to pair। बहुत ही बढ़िया LED लाइट जो है देखने को मिल जाएगी दोस्तों, जो आपकी चल रही है। ये है यूबॉन का SP-610। तो अब हम आपको इसके अंदर एक वॉइस जो है वो प्ले करके दिखाएंगे दोस्तों। ये है यूबॉन का SP-610 और अब हम आपको इसकी वॉइस प्ले करके दिखा रहे हैं दोस्तों। तो देखिए इसकी वॉइस कितनी बढ़िया है दोस्तों।
आपको इसकी वॉइस क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। बहुत ही बढ़िया वॉइस क्वालिटी है यूबॉन के SP-610 की। तो दोस्तों जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अभी जाके इसे परचेज करिए। बहुत ही लिमिटेड स्टॉक्स अवेलेबल है और shopyvision.com पे सिर्फ और सिर्फ ओरिजिनल 100% प्रोडक्ट्स ही सेल होते हैं। 30+ ऑनलाइन मेथड्स अवेलेबल है पेमेंट के लिए दोस्तों। तो जाइए अभी बाय करिए और हम मिलते हैं आपसे दोस्तों ऐसी ही अमेजिंग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना जरूर ना भूलिएगा और हमारे चैनल शॉपी विजन को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, हैव अ गुड डे।